Students, today we'll start with the chapter organic chemistry. Now we'll start with some basic terms. सबसे पहला है catenation. Now how will you define catenation? So how will you define catenation? It is the tendency of an element to form the chain of identical atoms. Now carbon shows maximum catenation. Carbon shows maximum catenation. आपको तो मालूम है कि carbon forms so many chains, side chains, branch chains. Okay, so this property to form element, to form the compound using carbon, chains of identical atom. So carbon has a maximum tendency to form catenation, to show catenation. Now let us consider some example. There are straight chain is example. Second, branch chain, then closed chain. So batao, straight chain mein hum log is tarah bana sakte hain. We can draw like this. For straight chain, for branch chain we can show carbon, and we can make a branch of this. Okay, this is an example of branch chain. Again, we can take the example of closed chain. This is an example of benzene. We can say this is an example of benzene. So these are the three examples for catenation. So how will you define catenation? Catenation is the tendency of an element to form chains of identical atoms. Carbon shows maximum catenation. Example is straight chains, branch chains, closed chains. So straight chains, you can take the example carbon. This is an example of branch chain, and this is an example of closed chain. Okay, samajh mein aa raha hai tumko ye? Now, and because of this catenation property, it forms isomers. We can say because of this property, it forms isomers. What is the meaning of isomers? Isomers is elements having same molecular formula. Same molecular formula, but different structural formula. So these are the isomers. It can form isomers because of this catenation property. So what it will form? Isomers. Same molecular formula but different structural formula. Now we'll study organic and inorganic compounds difference. Organic and inorganic compounds difference. Pehla composition. What is the composition of organic compounds? It contains carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulfur, phosphorus, chlorine, bromine. All these are organic compounds. We can say it forms covalent bond. It forms covalent bond. Melting point and boiling point. Melting point and boiling point is low. Okay, then you can say it is insoluble in water. It is insoluble in water. Next, they are generally non-conductors of electricity. Non-conductors of electricity means they are non-electrolyte. We can say its solution will be non-electrolyte. Next is combustibility, volatility. They are generally combustible, volatile. Combustible, volatile. Then catenation and isomerism. Catenation
isomerism. These are exhibited. Means it exhibits the property of catenation and isomerism. Inorganic, you can say all elements. Okay, they form covalent compound. These forms electrovalent or ionic compound. Then melting point, boiling point is low, here it is high. These are insoluble in water, they are soluble in water. If they are insoluble in water, you can say they are soluble in organic solvents. Inorganic solvents. What about this? They are insoluble in organic solvents. Then, if they are non-conductors of electricity, you can say these are good conductors of electricity. Then, combustible volatile. These are combustible and volatile. You can say these are non-volatile. Then it exhibits catenation and isomerism. Here does not exhibit catenation and isomerism. समझ में आया तुमको ये? ठीक है, नेक्स्ट हम लोग स्टार्ट करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. नाउ नेक्स्ट क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स. फर्स्ट इज एलिफेटिक एंड एरोमेटिक. नाउ व्हाट आर एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन? दीज आर ओपन चेन्स. दीज आर वॉट? क्या ये ओपन चेन कंपाउंड? दीज आर क्लोज चेन कंपाउंड. तो वॉट इज एलिफेटिक? दे आर ओपन चेन कंपाउंड एंड दे आर क्लोज चेन कंपाउंड. इसके अंदर भी दो टाइप हो जाएंगे. वन इज सैचुरेटेड, वन इज सैचुरेटेड एंड द अदर इज अनसैचुरेटेड. सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन एंड अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन. यू कैन टेक द एग्जाम्पल सैचुरेटेड इज अल्केन्स. मीन्स कार्बन टू कार्बन सिंगल बॉन्ड. कार्बन टू कार्बन अनसैचुरेटेड में यू कैन टेक द एग्जाम्पल अल्कीन्स, अल्काइन्स. दीज आर कार्बन टू कार्बन डबल बॉन्ड एंड कार्बन टू कार्बन ट्रिपल बॉन्ड. एंड व्हाट अबाउट क्लोज चेन? दे आर साइक्लिक. ठीक है, दीज आर साइक्लिक. सो दीज आर कॉल्ड एज एरोमेटिक कंपाउंड. दे आर कॉल्ड एज एरोमेटिक कंपाउंड. एग्जाम्पल किसका? ये बेंजीन का है. अब ऐसा रिंग बनाओ और यू कैन ड्रॉ द बॉन्ड. दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ बेंजीन. फॉर्मूला C6H6. देखो यहाँ CH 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 CH. तो दिस इज C6H6. ठीक है, होमोसाइक्लिक इसको हम लोग बोलेंगे. क्या बोलेंगे? होमोसाइक्लिक. दे आर होमोसाइक्लिक मीन्स सारे CH एक जैसा है. तो दे आर होमोसाइक्लिक. अनदर एग्जांपल इज, दूसरा एग्जांपल क्या लेंगे हम लोग? पाइरिडीन. क्या लेंगे? पाइरिडीन मीन्स हियर इट विल बी नाइट्रोजन. क्या रहेगा यहाँ? नाइट्रोजन. ठीक है, दिस इज हेट्रोसाइक्लिक. हेट्रोसाइक्लिक एग्जाम्पल पाइरिडीन. समझ आया तुमको ये? गो थ्रू करो. नाउ देखो, मैं कुछ बता रहा हूं तुमको. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर राइटिंग द आयुपैक नेम. पहले हम लोग लिख लेते हैं. सबसे पहले अल्केन्स, देन कम्स अल्कीन्स. तो जगह रखते हैं हम लोग अल्कीन्स. देन कम्स
alkyne. Then comes alkyl. Then you will write alcohols. Then you will write aldehyde. और एक आएगा कार्बोक्सिलिक एसिड. कार्बोक्सिलिक एसिड जैसा कम पड़ रहा है राइट. अल्काइल अल्डिहाइड सॉरी अल्कोहल्स अल्डिहाइड नहीं अल्कोहल्स अल्डिहाइड एंड कार्बोक्सिलिक एसिड. विल स्टार्ट विद अल्केन्स. अल्केन्स कार्बन में पहला आएगा मीथेन. एक कार्बन मीन्स मीथेन. फॉर्मूला यू कैन राइट सी एच फोर. देन कम्स इथेन. टू कार्बन. दिस इज इथेन. यू कैन राइट फॉर्मूला सी टू एच सिक्स. देन यू कैन राइट मीथेन इथेन प्रोपेन. प्रोपेन में देर विल बी थ्री कार्बन एंड एट हाइड्रोजन. यू कैन राइट सी थ्री एच एट. देन कम्स देन कम्स फोर कार्बन. There will be 10 hydrogen. Formula is C4H10. So general formula is CnH2n+2. Okay. Methane. This is ethane. You can write this as ethane. This is propane. This is butane. Methane, ethane, propane, butane. Now come to alkene. Alkene में carbon to carbon double bond होना चाहिए. तो पहला methane से methane नहीं बनेगा. Okay? Then you can form ethene. So if I remove these two hydrogen, this will become what? कोई भी दो hydrogen निकाल दो ऊपर वाले नीचे वाले. So this will form carbon to carbon double bond. ठीक है. तो इथेन विल टर्न इनटू इथीन. एंड द फॉर्मूला फॉर दिस इज C2H4. व्हाट इज द फॉर्मूला? C2H4. नेक्स्ट कम्स प्रोपेन. नाउ आई विल रिमूव इधर दिस टू हाइड्रोजन और दिस टू हाइड्रोजन. अगर ये दो हाइड्रोजन निकालूंगा तो डबल बॉन्ड यहां बनेगा. और अगर इफ आई रिमूव दिस टू हाइड्रोजन द डबल बॉन्ड विल बी फॉर्म्ड हियर. सो सपोज आई टेक आउट दिस टू हाइड्रोजन सो दिस विल बिकम एच सी एच डबल बॉन्ड सी एच सी एच थ्री में डायरेक्टली लिखता हूँ. यू कैन राइट दिस एज सी एच थ्री. ठीक है. व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर दिस? सी थ्री एच सिक्स. ठीक है. दिस इज कॉल्ड एज प्रोपीन. This is called as propene. Next, I'll take these two hydrogen. ये दो hydrogen निकालता हूँ मैं. You will get the formula as so CH3 लिखता हूँ. Here it is double bond. When I remove these two hydrogen, here will be a double bond. See, कैसा होता है? I take out these two hydrogen. तो इस तरह से double bond form हो गया. वही लिखा हूँ यहाँ पे. समझ में आ रहा तुमको? समझ में आ रहा तुमको ये? ठीक है? तो these two hydrogen are removed like this. So what is the formula for this? Butene.
What is the formula for this C4H8? So what is the general formula here? CnH2n. Because I have removed two hydrogen from each. So plus two hydrogen, tab ye two ho gaya. Now come to alkyne. We'll come to now alkyne. Alkyne again. Alkyne will be formed here. Again, if I remove these two hydrogen further, so this will become H C triple bond C H. So formula is C2H2. This is called as ethyne. Also, generally it is called as acetylene. इसको हम लोग क्या बोलते हैं? You can also call this as acetylene. समझ में आ रहा है? ठीक है. Next, I will remove these two hydrogen. So this will form triple bond. This is called C3H4. Formula for this is propyne. Okay, next, take these two hydrogen from this. Yes, CH2, I say that I'll write like this. CH3. Okay, this is called as butyne. देखो यहाँ पे if I want to write it in IUPAC name, if you count the carbon 1, 2, 3, 4, first number पे double bond है, so this is called as 1-butyne or but-1-ene, you can say 1-butene लिखो या but-1-ene लिखोगे. समझ में आ रहा तुमको? ये यहाँ पे भी आप इसको 1-butyne लोगे, इसलिए first number पे. If I would have removed these two hydrogen, अगर यहाँ से hydrogen निकाल दा, देखो यहाँ समझाता हूँ मैं, ये जो structure था इसको हम कैसे लिखेंगे? This was the structure of butane. If I remove these two hydrogen, तो यहाँ double bond बनेगा. इसको कैसे लिखेंगे? CH3, CH double bond CH, CH3. अब यहाँ counting करो 1, 2, 3, 4. ठीक है? तो यहाँ पे second number पे bond है, तो you can name this as but-2-ene या 2-butene बोल सकते हो तुम लोग. समझ में आया तुमको ये? And if I remove these two hydrogen also, तो ये triple bond हो जाएगा. So you can name this as but-2-ene or 2-butene, you can say. समझ में आ रहा तुमको? The place where it has a triple bond, double bond, accordingly you can name the, you can number the naming. जैसे 2 है तो but-2-ene. समझ में आया तुमको ये? और अगर मैं ये बॉन्ड इधर बनाता था, सपोज ये स्ट्रक्चर ऐसा होता था, हियर इट वुड हैव बीन. तो इसका नंबरिंग कैसे देते थे? अब यहां से नंबरिंग नहीं देंगे. बॉन्ड अब इस तरफ है, तो विल स्टार्ट फ्रॉम हियर 1, 2, 3, 4. तो नंबरिंग यहां से स्टार्ट होगा. अगेन इट विल बी फॉर्म but-2-ene और 2-butene. समझ में आया तुमको ये? Next is alkyl group. Alkyl group means CN H2N plus 1, एक हाइड्रोजन निकाल दिया डैश. ठीक है? तो दिस विल बिकम क्या होगा? सर इथीन को इथिलीन भी कह सकते हैं. हाँ, इथीन को हम लोग इथिलीन बोल सकते हैं. दिस ऑल्सो कॉल्ड एज इथिलीन. इसको आप प्रोपिलीन बोल सकते हो. दिस इज कॉल्ड एज ब्यूटिलीन बोल सकते हो. ठीक है? नाउ नेक्स्ट इज अल्काइल ग्रुप. अल्काइल ग्रुप में CH3, ये एक हाइड्रोजन निकाल देंगे, तो दिस विल फॉर्म CH3 डैश. इसको हम लोग क्या बोलेंगे? अल्काइल मिथाइल. दिस इज कॉल्ड एज मिथाइल. देन अगर आप इसमें से हाइड्रोजन निकाल दोगे, तो दिस विल बिकम C2H5 डैश, यू कैन से इथाइल. इसमें से आप एक हाइड्रोजन निकाल दोगे, तो दिस विल बिकम CH3 CH2 CH2 डैश. दिस विल बिकम
propyl. Next CH3 CH2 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 dash. So this will become ब्यूटाइल. अगर आप इसके आगे OH लगाओगे तो ये बन जाएगा अल्कोहल, मिथाइल अल्कोहल और मिथेनॉल. ठीक है, आप इसके आगे BR लगा दोगे यानी हैलोजन लगा दोगे तो यू कैन से मिथाइल ब्रोमाइड. ठीक है, तो दीज आर अल्काइल ग्रुप. नेक्स्ट कम्स अल्कोहल्स. अल्कोहल फंक्शनल ग्रुप उसका OH है. So you can say CH3OH as methanol or also called as methyl alcohol. Then C2H5OH you can say ethanol or ethyl alcohol. You can say CH3CH2CH2OH. So this is nothing but propyl alcohol or you can say propanol. Okay? Then comes CH3, CH2, CH2, CH2OH. ठीक है, तो ब्यूटाइल अल्कोहल बन जाएगा या यू कैन से ब्यूटेनॉल. समझ में आया तुमको ये? नाउ एल्डिहाइड, इसका फॉर्मूला होता है CHO. फंक्शनल ग्रुप इज CHO. नाउ CH3 सी पहला स्टार्ट करेंगे HCHO. एक कार्बन है तो उसको हम लोग बोलेंगे मिथेनॉल. एक कार्बन है तो मिथ, दो कार्बन है तो इथ, तीन कार्बन है तो प्रो, फोर कार्बन है तो ब्यूट. नाउ दिस इज मिथेनॉल. समझ में आ तुमको? नेक्स्ट इज CH3CHO. दिस इज कॉल्ड एज, दो कार्बन है इथेनॉल. दिस इज ऑल्सो कॉल्ड एज फॉर्मल्डिहाइड. अब इसको दूसरा क्या बोल सकते हो? फॉर्मल्डिहाइड. एंड दिस इज कॉल्ड एज एसिटल्डिहाइड. क्या बोलेंगे इसको हम लोग? एसिटल्डिहाइड. नेक्स्ट इज प्रोपेनॉल. प्रोपेनॉल कैसे लिखेंगे? मिथेनॉल इथेनॉल सॉरी मिथेन इथेन प्रोपेनॉल. CH3 CH2 CHO. So this will become what? Propanol. This will become propanol. Okay. Next CH3 CH2 CH2 CHO. Methane, ethane, propane, butane. So you can say this as butanol. समझ में आया तुमको ये? नेक्स्ट कम टू कार्बोक्सिलिक एसिड. कार्बोक्सिलिक एसिड दिस इज गिवन बाय COOH. इसके एंड में नाम आएगा ओइक एसिड. कैसा नाम लगाएंगे? ओइक एसिड. हाउ विल यू कॉल दिस एज? ओइक एसिड. तो सपोज इफ दिस इज HCOH दिस इज कॉल्ड एज मिथेनोइक एसिड. क्या बोलेंगे इसको हम लोग? मिथेनोइक एसिड. ऑल्सो कॉल्ड एज फॉर्मिक एसिड. ऑल्सो कॉल्ड एज फॉर्मिक एसिड. नेक्स्ट इज CH3COH. इसको हम लोग क्या बोलेंगे? इथेनोइक एसिड और यू कैन से एसिटिक एसिड. Then comes CH3, CH2, COH. This will become what? Propanoic acid. Next is CH3, CH2, CH2, COH. This is methane, ethane, propane, butane. So this will become butanoic acid. ये फंक्शनल ग्रुप है. जस्ट गो थ्रू दिस एक बार देखो कैसे किया हुआ है. नाउ नेक्स्ट टॉपिक
will start with isomerism. Now how will you define isomerism? कैसे define करेंगे? मैंने बताया था तुमको थोड़ी देर पहले what are isomers? Isomers are organic compound. Isomers are organic compound having same molecular formula. Having same molecular formula. But different structural formula. But different structural formula. Now what are the characteristics of isomers? उसके characteristics पढ़ेंगे. ये जो phenomena इसको हम isomerism बोलते हैं. ठीक है. Now characteristics of isomers. First, similar chemical properties differ in physical properties. Because molecular formula same है, तो you can say similar chemical properties, but different physical property. तुमको we know the example of say diamond and graphite. ठीक है, इसके एग्जांपल में आइसोमर्स में ये नहीं लेते हम लोग, दूसरा कोई एग्जांपल ले लेंगे हम लोग. मैं आएगा तुमको बताऊंगा मैं, ठीक है, स्ट्रक्चर से बताऊंगा मैं. नाउ नंबर ऑफ आइसोमर्स इंक्रीजेस, नंबर ऑफ आइसोमर्स इंक्रीजेस विद द इंक्रीज इन नंबर ऑफ कार्बन एटम, इंक्रीजेस विद इंक्रीज इन नंबर ऑफ कार्बन एटम. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल C4H10, इसमें इट हैज टू आइसोमर, दिस हैज टू आइसोमर, बट एक कार्बन ऐड कर दिया मैंने तो C5H12 हो जाएगा, तो दिस विल हैव थ्री आइसोमर्स. आ रहा समझ में तुमको ये? नाउ टाइप ऑफ आइसोमेरिज्म पहले एक बार गो थ्रू करो. नेक्स्ट टॉपिक इज टाइप्स ऑफ आइसोमेरिज्म. टाइप्स ऑफ आइसोमेरिज्म में हम लोग पढ़ेंगे इसके दो टाइप. फर्स्ट इज चैन आइसोमेरिज्म एंड द अदर इज पोजिशनल आइसोमेरिज्म. पोजिशन आइसोमेरिज्म, समझ में आ रहा तुमको ये? देयर आर टू टाइप्स ऑफ आइसोमेरिज्म, वन इज चैन आइसोमेरिज्म एंड द अदर इज पोजिशन आइसोमेरिज्म, जो हमारे सिलेबस में पढ़ना है. नाउ दिस चैन आइसोमेरिज्म इज ड्यू टू डिफरेंस, डिफरेंस इन अरेंजमेंट ऑफ कार्बन एटम, ड्यू टू डिफरेंस इन अरेंजमेंट ऑफ कार्बन एटम्स इन द चेन. नेक्स्ट पोजिशन आइसोमेरिज्म, दिस इज ड्यू टू पोजिशन ऑफ फंक्शनल ग्रुप, वी कैन से पोजिशन ऑफ ड्यू टू डिफरेंस इन फंक्शनल ग्रुप, डिफरेंट इसको लिखोगे पोजिशन, ड्यू टू डिफरेंस इन पोजिशन ऑफ फंक्शनल ग्रुप. ठीक है, एग्जाम्पल आपने देखा होगा डबल बॉन्ड का, मैंने बताया था ब्यूट टू इन ब्यूट थ्री इन ब्यूट टू इन ब्यूट वन इन, वो सब स्ट्रक्चर दिखाया था ना, डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ बॉन्ड वेयर इन विच कार्बन एटम द बॉन्ड्स आर प्रेजेंट. ठीक है, नाउ अभी एग्जाम्पल पढ़ते हैं हम लोग. आइसोमर्स ऑफ अल्केन, आइसोमर्स ऑफ अल्केन, आइसोमर्स ऑफ अल्केन, इसके अंदर हम दो टाइप पढ़ेंगे हम लोग, ब्यूटेन के आइसोमर्स और पेंटेन के आइसोमर्स. ब्यूटेन के दो टाइप पढ़ेंगे हम लोग, एन ब्यूटेन एंड द अदर इज नियो आइसोब्यूटेन.
पेंटेन में पढ़ेंगे हम लोग एन पेंटेन आइसो पेंटेन एम नियो पेंटेन, ये इसके स्ट्रक्चर बनाएंगे हम लोग अभी। नाउ विल ड्रॉ द स्ट्रक्चर ऑफ एन ब्यूटेन, मीथेन इथेन प्रोपेन ब्यूटेन। दिस इज एन ब्यूटेन। नेक्स्ट इज आइसोब्यूटेन। समझ में आया तुमको? ठीक है, ये देखो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है इसका, C4H10 अगेन C4H10। तो मींस आइसोमेरिज्म सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला बट डिफरेंट स्ट्रक्चरल फॉर्मूला। नेक्स्ट इज पेंटेन का एग्जांपल। एन पेंटेन में मीथेन इथेन प्रोपेन ब्यूटेन पेंटेन। So this is N pentane. You can write C5 1 2 3 4 5 and H12 C5 H12. Next is example isopentane. Second chain go, I will draw side chain. So this is example of iso pentane. Next is neopentane. You can see this carbon is surrounded by CH3 from all sides.